डिस्कवर गाड़ी ना वायर लूम से आओ देखा कसा बह जाए पूरा ये वायरिंग शॉर्ट हो जाए वायरिंग हैंडल में चिपकी जा वायर में बह जाए आता वो गाड़ी में फिट करा जोगता हो जाए आता एक भी वायर शॉर्ट होना नहीं कंप्लीट वायर रूम असेंबल कर टाके मैंने देखा।